बताऊंगी। और अनाया ने आंटी से पूछा था कि उसको एक क्या चाहिए, अनाया क्या चाहिए था? किचन सेट। तो अनाया को एक किचन सेट चाहिए था और आज परम और आद्या अनाया के लिए किचन सेट लाया। तो चलिए हम इसको अनबॉक्स करते हैं। Okay. Anaya, hi. Are you excited, Anaya? Great. And here is this pretty girl, Adya. Hi, Adya. Adya. Adya is also excited to see the gift. अनाया भी शायद यहाँ पे जिद बैठो। अच्छा है। Wow, it's a Barbie kitchen set. As promised by Aarti auntie, Anaya received a Barbie kitchen set. Anaya! Anaya, इधर देखो. Anaya, look at me. कैसा लगा आपको? Say thank you to auntie. बहुत अच्छा लगा। यहाँ पे हमारी छोटी रॉक स्टार सबसे ज़्यादा एक्साइटेड वो है. हाँ बेबी खोल रहे हैं। इसको तो देख के मैं भी एक्साइटेड हो गई हूँ। Guys, यहाँ पे being a mother, I want to add something. I would firmly request every mother of a son that आप अपने बेटे को जब वो 3 साल का 4 साल का हो जाए तो आपको उसको एक किचन सेट ज़रूर गिफ्ट करना चाहिए. बिकॉज दीज डेज गर्ल्स के साथ में बॉयज़ को भी कुकिंग ज़रूर आनी चाहिए. आने वाले टाइम पे इट इज़ नॉट नेसेसरी कि आपकी बेटी है तो ही उसको किचन सेट या कुकिंग आनी चाहिए. सो बॉयज़ को भी स्ट्रांगली आई रिकमेंड किचन सेट से खेलना चाहिए. इट इज़ नॉट अ गर्लिश थिंग. एवरी बॉय शुड नो हाउ टू कुक. निकल गया। लाइक यहाँ पे हमारे परम और सिद्धि दोनों मिलके कपकेक्स बनाते हैं. व्हेनेवर वी हैव पार्टीज दे बोथ मेक अ डेजर्ट फॉर अस. सो फाइनली तो ये निकल गया है। अनबॉक्सिंग कर दो क्या? तो ये रहा इसकी। सो वन बाय वन. तो पहले ठीक है, तो पहले ये निकालेंगे। आजा। ये कुछ ऐसा है. वाओ, तो इसमें दिस इज सो इसका प्रिटी. स्टोव और इसमें एक मिल्क का पैकेट है, 2 कप्स हैं, 2 छोटे पॉट और प्लेट्स हैं और यहाँ पे एक कैबिनेट है। सिद्धि आप सारे के सारे सेट कर दो देन शो. तो फ्रेंड्स ये देखिए हमारा किचन सेट रेडी हो गया. इसके 4 पीसेज हैं. तो इसमें से एक क्या है, और छोड़ा ये है. ये है. इसमें एक ओवन है, एक यहाँ पे एक जगह है जहाँ पे आप कुछ भी बर्तन सामान रख सकते हो. यहाँ पे एक और कबर्ड है. हाँ, परम ओपन करो. तो इधर हम लोग सॉस है, शगर्स और ऐसी चीज़ें रख सकते हैं. तो और हमारा ये तो गैस है और ओटीजी है नीचे. हाँ OTG. और इसमें भी यहाँ पे एक कैबिनेट है जो बहुत सुंदर है और इसमें एक सिंक है नीचे और यहाँ पे नीचे एक कैबिनेट है. ओके. और ये एक हमारा है कैबिनेट. ये एक लंबा कैबिनेट है. नाइस. और अभी नेक्स्ट है हमारा ये. और यहाँ पे हमारा एक माइक्रोवेव है. जैसे भी हमारा फर्स्ट में एक ओवन था, ये एक माइक्रोवेव है. और यहीं पे इसी के साथ एक छोटा सा कैबिनेट है. बहुत सुंदर है ये. और यहाँ पे जैसे पिछले बार में एक सिंक था, यहाँ पर एक डिश वॉशर है. हाँ ये एक डिश वॉशर है. और यहाँ पे एक प्लेन सरफेस है जिसमें आप कुछ भी कर सकते हो. एंड दिस इज़ द फ्रिज. यहाँ पे ऊपर एक स्टोरेज के लिए है.
और यहाँ पे इट्स द फ्रिज, और यहाँ पे स्टोरेज के लिए, और यहाँ पे और ड्रिंक्स का भी है फ्रिज में ही अटैच्ड, और इसके साथ उन्होंने ग्लासेस भी दिए थे दीज। ये मिल्क है, ये टोस्टर है, और साइड में छोटे छोटे ग्लासेस दिए गए हम लोग को। फ्रिज के अटैचमेंट के साथ हम लोग हाँ। को एक ग्लासेस दिए गए 3, और इस साइड के लिए 3 ग्लासेस। और नहीं, ये क्या है? ये ये वाटरमेलन वाटरमेलन है। और और ये ये कुछ जूसेस है। हैं हम लोग के, जो हम लोग को जूसेस दिए गए। जूसेस, सॉल्ट, हाँ, और ये छोटा सा केटली है। ये एक छोटा सा पॉट टाइप का है हाँ। कुछ, और इसे ये हम और एक केटली मीडियम पॉट है, और इसका कैप भी है यहाँ पे। ये है, सो दिस इज द कैप, और ये बड़ा वाला है। और इसी का एक बड़ा है, और ऐसा ही पॉट एक और सेम साइज का है। और फिर हमारे पास दो प्लेट ऐसी आती हैं, और 2 बड़ी प्लेट्स आती हैं, 2 छोटी और 2 बड़ी, 3 बड़ी एक्चुअली। 3 बड़ी। हाँ, और एक ऐसा होता है अटैच चीज, पिज़्ज़ा। एक केक केक और पिज्ज़ा जो भी आप बनाना चाहें, और ये एक पैन है। पैन जिसपे हम लोग पिज्जा। हाँ, और ये एक स्पैचुला है, और ये भी एक बनाने के लिए है, और ये 2 बनानास है, और ये इसमें 2 बनानास lemons है, कैरेट्स है, और ये कुछ ऑरेंज है। है, वाटरमेलन है। So guys, are you happy finally? And are you happy? Anaya, you happy? और Okay. यहाँ पे एक और ट्रे भी, और इसकी एक और अच्छी बात है, ये वाला जिसमें स्टोव है, अगर आप इसमें एक बटन दबाएंगे, दिस वन, सो इसमें ये आवाज़ भी आती है, और इसी के साथ नीचे वाले में भी लाइट जलती है। Wow. और इसमें आप इसको निकाल भी सकते हैं ऐसे, और इसको फिर से आप इंसर्ट भी कर सकते हैं। So अब इसमें क्या बनने वाला है सबसे पहले परम? अनाया, आप क्या बनाओगी इसमें बेबी? केक बनाएंगे। अनाया, आप क्या बनाओगे सबसे पहले? हाँ, केक। ओके, चलो फिर बच्चा पार्टी अब स्टार्ट करेगी अपनी कुकिंग। अनाया, चलो बेबी, क्या बनाना है आपको? चलो ठीक है, अभी अनाया और मैं इसमें कुकिंग करेंगे, और हम लोग आपको मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन अनाया से बाय बाय। बाय आद्या। आदित्य से बाय। चलो, हाथ में यूज करूँ। तो गाइस, हम लोग जाते जाते एक मेरे ड्रोन के साथ एंजॉय करने वाले हैं। वाह, अनाया अपनी किचन सेट से खेलेंगे, हम लोग ड्रोन से। वेरी नाइस। वाओ।